हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर मेंस करंट अफेयर सेशन, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंडिया की तरफ से अभी रिसेंटली एक मिसफायर हुआ है मिसाइल का ओवर पाकिस्तान। उसके पीछे क्या कारण है वो जानेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान का इस पर क्या आउटलुक है, व्हाट एग्जैक्टली इंडिया स्टैंड ओवर इट, एंड इंटरनेशनली क्या प्रभाव जो है सर्टेन इंसिडेंट्स का पड़ेगा दोनों के रिलेशंस पर भी, और साथ ही साथ इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी क्या आउटलुक इस पर रहेगा उसको भी समझेंगे। तो चलिए स्टूडेंट, शुरू करते हैं आज का सेशन। अभी रिसेंटली स्टूडेंट्स क्या हुआ, इंडिया की जो टॉप मिसाइल है ब्रह्मोस मिसाइल, अनफॉर्चुनेटली ड्यू टू सम टेक्निकल माल फंक्शन एक मिस फायर हो गया मिसाइल का, एंड इट एंटर अराउंड 120 किलोमीटर इन पाकिस्तान टेरिटरी में जाके ये ब्लास्ट हुआ है फाइनली। हालांकि कोई पेलोड नहीं था, किसी प्रकार का न्यूक्लियर वॉरहेड कैरी इसने नहीं किया था, बट डिस्पाइट द फैक्ट ये सवाल उठता है कि भाई ऐसा मिसफायर हो कैसे गया। तो बहुत बड़ा ये इंसिडेंट है और एक्नॉलेज किया है इंडियन गवर्नमेंट ने इसको फाइनली कि भाई ये मिसफायर हमारी तरफ से हुआ है। ऑलराइट, पाकिस्तान ने भी अपनी प्रतिक्रिया इस पे जाहिर की है कि भाई इंडिया की तरफ से ये जो मिसफायर हुआ है, बिकॉज कहीं ना कहीं दोनों देशों के बीच के जैसे रिलेशंस हैं, इट रेज क्वेश्चन समवेयर एल्स कि क्या ये इंटेंशनल था, वाज इट टू जस्ट एग्जामिन कि भाई जो रडार सिस्टम है इन पाकिस्तान का वो कितना कैपेबल है कितना नहीं है, कि मिसाइल 124 किलोमीटर अंदर घुस गई और फिर भी आप जो है उसको ब्लास्ट नहीं कर पाए। तो ये सवाल भी उठता है, ठीक है। और इस प्रकार की जो मिस हैपनिंग हुई है, ये क्वेश्चन इंडिया की जो स्ट्रेटेजिक मिसाइल्स को, स्ट्रेटेजिक वॉरहेड को हैंडल करने की कैपेबिलिटी है उस पर भी सवाल उठाता है। ऑलराइट, तो इस पर क्या कुछ पाकिस्तान ने कहा, इंडिया का इस पर क्या कहना है, ठीक है, सभी पहलुओं को एक एक करके समझेंगे और फर्दर इस पे क्या किया जा सकता है सो दैट सर्टेन इंसिडेंट जो है वो ना हो। चलिए स्टूडेंट, बात करेंगे। अभी इंडिया ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए कहा है कि भाई हमारी तरफ से गलती हुई है एंड वी वांट टू सेटअप एक हाई लेवल कोर्ट इंक्वायरी इसके लिए निर्धारित की जाएगी और जिसके तहत जो है कड़े स्टेप्स लिए जाएंगे। ऑलराइट, ये भारत ने कहा है कि जो एक मिसहैपनिंग हुई है, ये ब्रह्मोस मिसाइल वन ऑफ द टॉप मिसाइल है भारत की, ठीक है। हालांकि कोई, मैंने जैसे कहा, कोई पेलोड नहीं था, बट फिर भी इस प्रकार का कैसे आप किसी और देश पे अटैक कर सकते हैं, अटैक भी ना हो, मिसफायर कैसे हो गया, तो बहुत बड़ी बात है। हाई लेवल इंक्वायरी स्टैब्लिश करने की इंडिया ने बात की है। ऑन द अदर साइड व्हाट पाकिस्तान सेड ओवर इट, पाकिस्तान का ये कहना है कि भाई हम भारत पे, वी डोंट ट्रस्ट इंडिया, और एक यूनिलेटरल अगर इस प्रकार का स्टेप भारत की तरफ से लिया जाएगा, ठीक है, एक तरफा अगर इस प्रकार का इंक्वायरी होगी तो हम उसको नहीं मानेंगे। वी वांट अ ज्वाइंट प्रोब ओवर इट, एक ज्वाइंट कमेटी, बायलैटरल एक कमेटी इस पे बनानी चाहिए, इंक्वायरी जो कर पाए इस पूरे मैटर की, ठीक है, जिसमें पाकिस्तान फ्रंट भी शामिल हो, इंडिया का भी फ्रंट शामिल हो। साथ ही साथ पाकिस्तान इज आल्सो ट्राइंग टू गेट अटेंशन ऑफ इंटरनेशनल कम्युनिटी, या डिफरेंट जो इंटरनेशनल फंड्स हैं वहां पर इस मुद्दे को पाकिस्तान उठा रहा है कि भाई बहुत ही इनसेंसिटिव जो स्टांस है इंडिया का की तरफ से ये हुआ है, उसको और ज्यादा हाईलाइट वो कर सके, सो दैट इंटरनेशनल कम्युनिटी में जैसे बहुत से फ्रंट्स हैं, इंडिया इज द पार्ट ऑफ MTCR, इंडिया इज द पार्ट ऑफ ऑस्ट्रेलियन ग्रुप, ठीक है, इंडिया इज डिमांडिंग टू बी द पार्ट ऑफ एनर्जी। तो यहां पर क्या होगा, इस मामले को उठाएगा तो कहीं ना कहीं इंडिया को इसका नुकसान पहुंचेगा। तो ये पाकिस्तान लगातार कोशिश कर रहा है, यूनाइटेड नेशन में भी आने वाले दिनों में हमें जरूर ये मामला उठता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो ये जो है पाकिस्तान की तरफ से स्टांस लिया है, एंड पाकिस्तान इज कीप ऑन डिमांडिंग कि एक ज्वाइंट इंक्वायरी कमेटी हो जिसमें भारत और पाकिस्तान की तरफ से दोनों ही जो है हाई लेवल जो ऑफिसर्स हैं, दैट शुड बी द पार्ट ऑफ दिस टू इंक्वायर इनटू द मैटर। चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम बात करेंगे कि भाई इसके क्या कॉजेस हो सकते हैं स्ट्रेटेजिक अनस्टेबिलिटी को बढ़ाने में रीजन में, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण है, जैसा हम जानते हैं कि भाई इंडिया एंड पाकिस्तान, टू इंपॉर्टेंट नेशन इन साउथ एशिया, बट डोंट हैव गुड रिलेशन, पॉलिटिकल संबंध हमारे नहीं है, कम्युनल आधार पर भारत पाकिस्तान की नींव रखी गई थी और तब से ही हमारे संबंध पाकिस्तान के साथ खराब है। इवन वॉर जो है काफी पाकिस्तान के साथ हमारे हो चुके हैं, अराउंड 3 वॉर्स वी आर इन्वॉल्व विद पाकिस्तान, एंड नंबर ऑफ टाइम इन डिफरेंट जो बॉर्डर्स स्क्रिमिशेस होती हैं उनमें दोनों ही देश इन्वॉल्व रहते हैं। इवन जो टेररिज्म स्पॉन्सर्ड किया गया है पाकिस्तान की तरफ, भारत इसका हमेशा विरोध करता है और बहुत लंबे समय से, ऑलमोस्ट अगर हम बात करें अभी 6 से 7 साल का समय आसपास हो गया है कि
किसी भी प्रकार के डिप्लोमेटिक टॉक्स में इन्वॉल्व इंडिया और पाकिस्तान नहीं है। नाउ इसका कितना फायदा दोनों देशों को है, कितना नुकसान है, वो भी इस कंटेक्स्ट में हम समझेंगे। तो सबसे पहला है नॉन इंक्लूजन ऑफ क्रूज मिसाइल इन एग्रीमेंट। नाउ दोनों देशों के बीच में एक प्री नोटिफिकेशन ऑफ फ्लाइट टेस्टिंग ऑफ ब्लास्टिक मिसाइल एग्रीमेंट साइन किया गया था 2005 में। इसके तहत अगर किसी भी प्रकार का ब्लास्टिक मिसाइल की टेस्टिंग होती है, कोई ब्लास्टिक मिसाइल फ्लाइट करती है, तो उसका एक प्री नोटिफिकेशन देना पड़ेगा। ठीक है, अगर पाकिस्तान से की तरफ से किया जा रहा है तो भी, भारत की तरफ से किया जा रहा है तो भी। बट इसमें कहीं भी एक लूप होल इसमें ये रह गया, इसमें क्रूज मिसाइल के विषय में कुछ नहीं लिखा गया है। And BrahMos is basically a cruise missile. All right, cruise missile is basically a kind of self-guided missiles. All right, खुद ही जो है डायरेक्शंस फॉलो करने वाली मिसाइल्स को क्रूज मिसाइल्स हम कह देते हैं। तो एक मेजर ये लूप होल है जो एक अनस्टेबिलिटी क्रिएट करता है, नॉट ओनली क्योंकि देखिए इंडिया एंड पाकिस्तान आर टू इंपॉर्टेंट नेशन इन साउथ एशिया, पूरे रीजन को में ये अनस्टेबिलिटी क्रिएट करते हैं। नेक्स्ट है लैक ऑफ स्ट्रक्चरल बायलैटरल डायलॉग। तो ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। कोई एक्सपर्ट लेवल जो है टॉक्स नहीं होते हैं दोनों देशों के बीच ऐसे मुद्दों पर, या किसी भी प्रकार का स्ट्रक्चरल लेवल जो है कमेटीज नहीं बिठाई जाती हैं, टाइम टू टाइम होनी चाहिए कि भाई जो आपके वॉर हेड्स हैं, मिसाइल्स हैं, वेपन्स हैं, उनसे संबंधित टॉक्स होने चाहिए। ठीक है, ताकि ट्रस्ट बिल्डिंग हो। सबसे बड़ा इशू है मिसट्रस्ट, और मिसट्रस्ट की वजह से, बिकॉज इंडिया का सबसे बड़ा कंसर्न है टेररिज्म, और भारत किसी भी प्रकार के बायलैटरल चाहे डिफेंस डायलॉग हो या एनी काइंड ऑफ डायलॉग है उसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहता। सिंपल भारत कहता है कि अगर आप एक तरफ बात कर रहे हैं कि हम बातचीत से मुद्दों का हल करना चाहते हैं, दूसरी तरफ आप टेररिज्म को बढ़ावा दे रहे हैं, सो टेररिज्म एंड टॉक्स कैन नॉट मूव टुगेदर। फर्स्ट रिजॉल्व द इशू ऑफ टेररिज्म, ठीक है, उसके बाद हम टॉक्स पे आएंगे। तो एक बहुत बड़ी हर्डल है कि कोई ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर नहीं है कि अगर ऐसी ही सिचुएशन कोई बनती है फ्यूचर में तो क्या उसके लिए कोई स्ट्रक्चर बना है, ठीक है, जो उसको हैंडल कर पाए, कि एक्सपर्ट लेवल टॉक्स उसके लिए बनाई गई हैं। ठीक है, सेशंस होते हैं जैसे बायलैटरल टॉक्स होते हैं डिफेंस ईयरली आफ्टर 2 years, ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं बिल्ड किया गया। अदर देन दिस चाइनीज इंटरवेंशन, नाउ पाकिस्तान इज समवेयर लुकिंग टुवर्ड्स चाइना, भाई चाइना ऐसे मामलों में इंटरवीन करे, बट चाइना ने बड़ा क्लियर कर दिया है कि इन सर्टन मैटर्स, ठीक है, जो भी इस प्रकार के स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी डिस्कशंस होंगे उसमें पाकिस्तान डिसाइडेड नॉट टू बी द पार्ट ऑफ जो भी कोई मुद्दा होता है भारत या पाकिस्तान के बीच में। ऑलराइट, हालांकि वी ऑलरेडी हैव स्टैंड ऑफ है हमारे बीच भी, बाउंड्री इश्यूज हैं चाइना एंड पाकिस्तान के, चाइना और इंडिया के बीच में भी, ठीक है, बट डिस्पाइट द फैक्ट ऐसे इश्यूज पे पाकिस्तान डिसाइडेड नॉट टू बी द पार्ट, मतलब डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं हो रहा, बिकॉज समवेयर जो चाइना है वो जानता है कि भारत के साथ जो इकोनॉमिक उनके संबंध है वो भी खराब है। पॉलिटिकल तो है ही, लेकिन बहुत ज्यादा एक ह्यूज मार्केट है इंडिया में और चाइनीज प्रोडक्ट्स बहुत बिकते हैं, तो उसका इंपैक्ट शायद वहां देखने को मिले, तो चाइना वहां पर नहीं इंटरवीन करता है। तो हो सकता है चाइना की आने की वजह से एक मध्यस्थता हो पाए। ठीक है, चलिए अब अगला सवाल ये उठता है कि भाई क्या इसके संदर्भ में फर्दर किया जा सकता है, ठीक है, बिकॉज इट्स रियली अ ग्रेव मैटर। और ऑफ कोर्स भले ही इसको बड़ा लाइट कहा जा रहा है, बहुत से सोशल मीडिया हैंडल्स में इस प्रकार से इसको प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि भाई हमने तो अटैक, एक तरीके से ये टेस्ट था आपकी जो मैकेनिज्म है, रडार मैकेनिज्म है, उसको देखने का कि भाई कल को अगर हम अटैक करते हैं तो आप हमारी मिसाइल्स को ब्लास्ट कर भी पाएंगे कि नहीं, एंटी ब्लास्टिक सिस्टम आपके पास है भी कि नहीं। ठीक है, ऐसे प्रकार से किया जा रहा है, बट बहुत ही अगर आप बात करें इंटरनेशनली, ठीक है, या बीइंग अ न्यूक्लियर एक स्टेट के तौर पे, तो एक बहुत बड़ा मामला है ये। ठीक है, इस प्रकार की जो एक्टिविटीज हैं वो एक्सेप्टेशन नहीं, भारत जैसे देश से तो बिल्कुल नहीं की जानी चाहिए। तो इट्स अ बिग ह्यूज मैटर, ठीक है, कि और भारत को ध्यान देना चाहिए कि भाई आने वाले समय में, बिकॉज हमारे पास बहुत से कल तो गलती की, भाई चाय पी रहा था और गलती से बटन दब गया और कहीं न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, तो ये एक्सक्यूजेस तो आप नहीं दे सकते हैं। तो इस पे बिल्कुल भारत को जो है एक हाई लेवल इंक्वायरी करनी चाहिए। ठीक है, चलिए अब इस पे क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं उस पर बात करेंगे। सबसे पहला रिवाइवल ऑफ बायलैटरल डायलॉग मैकेनिज्म। हमारा जो डायलॉग मैकेनिज्म है वो बहुत स्ट्रेंथन नहीं है पाकिस्तान और भारत के कंटेक्स्ट में मैं बात करूं तो उसको अच्छे से रिवाइव करना चाहिए और इस पे
एक्सपर्ट लेवल टॉक्स होने चाहिए, न्यूक्लियर एंड कन्वेंशनल जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं वो सेटअप करने चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट, अदर देन दिस अपडेटिंग एग्जिस्टिंग मैकेनिज्म एंड एग्रीमेंट, जो अभी एग्रीमेंट एंड मैकेनिज्म है उनको, जैसे 2005 का मैंने बात किया, उसमें आप क्रूज मिसाइल वाले एलिमेंट को डाल सकते हैं, ठीक है। ब्लास्टिंग मिसाइल का एलिमेंट तो आपने डाल दिया कि प्री नोटिफिकेशन देना पड़ेगा, बट देखिए लूप होल छोड़ दिया क्रूज मिसाइल के लिए। एट सर्टेन 15-16 सालों के बाद भारत की तरफ से ऐसा मिसफायर हो रहा है, लेकिन अब जवाबदेही नहीं है क्योंकि वहां पर क्या है वो मेंशन ही नहीं किया गया। तो ऐसी चीजें जो है एग्रीमेंट्स को रिवाइव जरूर करना चाहिए। नेक्स्ट है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मैकेनिज्म लाइक NNRC, ठीक है, न्यूक्लियर रिस्क रिडक्शन सेंटर्स। तो ये एक बहुत फाइन एक कह लीजिए स्टांस होगा कि इस प्रकार की सेटअप्स मैकेनिज्म्स बनाने चाहिए, जैसे यूएस और कोल्ड वॉर के समय में यूएस एंड यूएसएसआर ने बनाया था, ठीक है, ताकि एक पता चलता रहे कि कितने न्यूक्लियर वॉर हेड्स हैं, या एक कह लीजिए कि टेंशन जो बढ़ती है वो कम हो सके। तो ये भी एक स्टेप लिया जा सकता है। अदर देन दिस, सेंटर्स फॉर इंफॉर्मेशन क्लैरिफिकेशन, एक अलग से सेंटर बनना चाहिए फॉर इंफॉर्मेशन क्लैरिफिकेशन, दोनों तरफ से ये होना चाहिए। ऑलराइट, ताकि रूटीन एक्सचेंज ऑफ मैसेजेस प्रोवाइड टाइमली क्लैरिफिकेशन, मतलब एक सेटअप हो पूरा जिसमें एक रूटीन एक्सचेंज हो रहा है मैसेजेस के थ्रू कि भाई ये चीजें हमारी तरफ से डिफेंस में हो रही हैं, आपकी तरफ से ये हो रही हैं, एक कॉन्फिडेंस जो है वो दोनों तरफ से बना रहना चाहिए, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। तो ये चीजें हैं जो की जा सकती हैं। इसके अलावा मेंटेनिंग इट्स पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर, जैसा मैंने स्टार्टिंग में कहा कि ये मिसफायर तो हुआ है, लेकिन ये सवाल भी उठाता है इंडिया की टेक्नोलॉजी पर, इंडिया की भाई ऐसी टेक्निकल एरर आ कैसे गई, ठीक है। इंडिया इज द पार्ट ऑफ मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम जैसी प्रोमिनेंट ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है, ऑस्ट्रेलियन ग्रुप का हिस्सा है। एनर्जी की हम डिमांड कर रहे हैं न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप का सदस्य बनने की। यूएन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट हम चाह रहे हैं। कैसे हम एक नॉन सीरियस स्टेट के तौर पे उभर सकते हैं, ठीक है, बीइंग अ न्यूक्लियर स्टेट। और एक बहुत अच्छा रिकॉर्ड भारत का रहा है जब से हमने न्यूक्लियर टेस्ट किए हैं। इंटरनेशनली जो हमारी इमेज है वो बहुत क्लीन इमेज है, बट अगर ऐसी कहीं ना कहीं इस प्रकार की मिसहैंडलिंग होगी या टेक्निकल एरर्स होंगी तो इट विल रेज क्वेश्चन ओवर इंडियाज पोटेंशियल टू हैंडलिंग द स्ट्रेटेजिक वेपन्स। ऑलराइट, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। ऑलराइट, अगर हम इंडिया के संदर्भ में देखें तो हालांकि कोई नुकसान इसकी वजह से, इस मिसाइल की मिसफायर की वजह से नहीं हुआ, कोई हैवी पेलोड नहीं था, कोई न्यूक्लियर वॉरहेड इसने कैरी नहीं किया था, ठीक है, लेकिन ये सवाल जरूर उठते हैं। एंड ऑफ कोर्स इंडिया को ये भी समझना पड़ेगा कि ऐसी अगर गलतियां हम करेंगे तो पाकिस्तान जैसा देश जो है वो तो इंटरनेशनली इस मुद्दे को और उठाएगा ही। जैसे कश्मीर, अगर आपको याद हो, धारा 370 जब हटाई गई थी, ठीक है, इट वाज अ इंटरनल मैटर ऑफ इंडिया, बट इट वाज रेज्ड बाय पाकिस्तान इवन इन यूनाइटेड नेशन विद द हेल्प ऑफ चाइना, और इवन इन डिफरेंट नेशंस, या जितना भी इस्लामिक वर्ल्ड है वहां पर इस मुद्दे को उठाया जाएगा। तो इंटरनेशनली समवेयर एल्स भारत को इसका नुकसान पहुंच सकता है। तो ऑफ कोर्स इंडिया विल नॉट अफोर्ड सच काइंड ऑफ थिंग्स। तो चलिए स्टूडेंट, आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा कि क्या इस पे किया जा सकता है, क्या हर्डल्स हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही। थैंक यू वेरी मच।